Hi friends, today I'm gonna talk about one of the products which I've purchased. मैंने अभी इसका भी ad देखा है काफ़ी चलता हुआ, तो मैंने सोचा कि मैं इसको अभी ट्राई करती हूँ। और द ब्रांड का नाम है ट्राया। आज ही मुझे ये बॉक्स मिला है ट्राया का, ठीक है। सो आई एम जस्ट अनबॉक्सिंग इट इन फ्रंट ऑफ यू। दिस इज़ हाउ इट लुक्स लाइक फ्रॉम इनसाइड। सो ये है उसका प्रेस्क्रिप्शन, ये उन्होंने मुझे भेजा है। एंड लेट्स सी और क्या क्या है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये है आपका शैम्पू। शैम्पू हेल्दी स्ट्रॉन्ग है, नो पैराबिन सल्फेट। ओके, सो सेकंड थिंग ये है, I think it's tropical solution. That means it has to be some kind of a serum kind of something. So ये tropical solution. Then something in orange, scalp oil, helps stimulates hair follicles. So ये scalp oil है. Now we have something. Now this is the Rus, hair Rus, your daily natural hair nourishment, 120 tablets. ये कुछ tablets है for intake. Okay, next we have the hair vitamin with biotin 30 capsule, ये भी intake में आता है. Then lastly we have the guts shuddhi, okay, 30 tablets. So friends, all together मेरे को ये सब कुछ आज मिला है ट्राया के पैकेज में. ओके, सो फ्यू डेज अगो मैंने इनको कांटेक्ट किया था. एज यू ऑल नो, आई हैव हेयर फॉल रिलेटेड इशू गोइंग ऑन. सो फ्यू डेज अगो मैंने ट्राया को कांटेक्ट किया था और फिर मेरे डॉक्टर से कंसल्टेशन हुई थी. उसके बाद उन्होंने मुझे ये सब कुछ, मेरा सब कुछ सुनने के बाद, मेरी सारी प्रॉब्लम सुनने के बाद, ये मुझे सब्सक्रिप्शन मुझे मिला है उनकी तरफ से. और आज ही मैंने ये इस बॉक्स को रिसीव किया है उनकी तरफ से. सो फ्रेंड्स, अभी ये काम करता है कि नहीं करता है वो मैं आपको बताऊंगी 30 डेज यूज़ करने के बाद. ओके, 30 दिन मैं इसको यूज़ करूंगी, उसके बाद आई विल लेट यू नो कि ट्राया वर्क्स or not. So please subscribe my channel and hit the bell icon. Do hit the bell icon so that I can let you know did it work or not, and I can recommend it to you or not. Okay, thank you.